गाइस मैंने ये रोबोटिक्स DNS से ये मंगाया है 5 पिन कनेक्टर, जिसमें ये मैं फिट किया हूँ अलग से। ये लाइट 5 वायर वाला है, जिसमें एक में रेड जलता है, एक में येलो जलता है, एक में वाइट येलो जलता है, एक में वाइट जलता है। तो ये ताकि मैं अपने बाइक से प्लग एंड प्ले कर सकूँ, जब भी चाहे निकाल सकूँ। तो वो वायर ऐसे टेपिंग करने में बहुत दिक्कत होता है, तो मैंने इसे मंगाया। ये इसमें रहेगा और ये जो दूसरा कनेक्शन है ये बाइक में परमानेंटली फिट कर दूँगा। तो ये मैंने अभी फिट किया है। और ये मंगाया हूँ मैंने रोबोटिक्स DNA से। तो इसमें काफ़ी सारे पिन्स आए हैं। इसके साइड में आपको मैनुअल भी मिल जाएगा ये कैसे फिट करना है, मैं भी डालता हूँ। पहले इसको निकालना है। देन ये ऑलरेडी एक मैंने सेटअप कर रखा है, जिसमें एक नंबर में ब्लैक, 2 नंबर में ब्लू ग्रीन। तो सेम मैं इसमें भी ऐसे ही डालूँगा। एक नंबर में ब्लैक, फिर इस नंबर, फिर ब्लू, फिर ग्रीन, देन अगेन ब्लू। ये ऊपर रहेगा इस साइड से, ऐसे ही जाएगा ये। और देन अगेन ग्रीन। ओके, यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे ये पिन ऊपर दिख रहा है जो कि इससे कनेक्ट होगा। ये वाले लाइट से इसमें देखो ऑलरेडी पिन निकला हुआ है जो कि मैंने फिट कर रखा है। तो ये इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा। या फिर इसको फिट करने के बाद इसको ऐसे लगा देंगे। तो ये हमारा हो गया, जो कि अब इसमें ऐसे फिट हो जाता है। प्लग एंड प्ले।